नमस्कार। स्लीप एपनिया मतलब रात को सोते हुए सांस रुकने की समस्या बहुत आम समस्या हो चुकी है आजकल, लेकिन एक ऐसा भ्रम है, लोग सोचते हैं कि हर खर्राटे वाले मरीज को स्लीप एपनिया होता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। खर्राटे शुरुआती स्टेज होते हैं, जैसे जैसे आप इसको कंट्रोल ना करें, बीमारी को बढ़ने दें, तो ये स्लीप एपनिया में कन्वर्ट हो जाते हैं। इसीलिए खर्राटे वाली नींद को कभी भी अच्छी नींद नहीं मानना चाहिए। खर्राटे वाली नींद हमेशा ख़राब नींद होती है। अगर आप खर्राटे वाली स्टेज पर हैं पर दिन में नींद आने की प्रॉब्लम नहीं है, तो आज ही अपने डॉक्टर से मिलें, जो कि इसी स्टेज पे आपके स्नोरिंग को कंट्रोल करे, जो स्लीप एपनिया में कन्वर्ट ना हो पाए।